हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग। आपने वीडियो का थंबनेल पढ़ ही लिया होगा। आज मैं आपको सोलर सिस्टम के सभी प्लैनेट्स की आवाज सुनाने वाला हूं। पर आप सोच रहे होंगे कि स्पेस में तो कोई मीडियम नहीं है, तो हमें आवाज कैसे सुनाई देगी। यू आर राइट, बट फ्रेंड्स, ये आवाज प्लैनेट की मैग्नेटिक फील्ड को डिकोड करके उसको ऑडियोबल साउंड में ट्रांसफर करने के बाद हम सुन सकते हैं। सो विदाउट वेस्ट योर टाइम, वीडियो को शुरू करते हैं। आपको ऐसी ही और वीडियोस चाहिए तो कमेंट जरूर करना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना।